हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। नए साल के लिए आपने काफ़ी प्रोग्रामिंग की होगी कि आपने क्या क्या करना है। तो आप अगर चाहते हैं अपनी एक हेल्दी लाइफ जीना, तो उसके लिए आपको करने होंगे बहुत सारे फ्रूट्स और वेजिटेबल अपनी डाइट में इंक्लूड, और कलरफुल वेजी और फ्रूट्स आपने ऐड करने हैं। तो इस तरह की प्लेट आपने अपने लिए तैयार करनी है और आपने हेल्दी डाइट लेनी है, जिससे आप रहेंगे बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक पूरे दिन। तो आज की वीडियो आपको आई होप पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो या यूज़फुल लगी हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो।